एक बार की बात है, एक घने जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम था चिकी। चिकी बहुत चंचल और साहसी थी। उसे उड़ना बहुत पसंद था, लेकिन उसका एक सपना था, उसे आसमान की ऊंचाइयों तक उड़ना था। एक दिन चिकी ने देखा कि आसमान में एक विशालकाय गरुड़ उड़ रहा है। उसने सोचा, अगर मैं भी इतनी ऊंचाई पर उड़ सकूं तो कितना अच्छा होगा। उसने अपने दोस्तों से कहा, मैं गरुड़ की तरह उड़ना चाहती हूं। उसके दोस्तों ने कहा, तुम बहुत छोटी हो चिकी, तुम ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन चिकी ने हार नहीं मानी। उसने ठान लिया कि वह अपने सपने को पूरा करेगी। वह हर दिन सुबह जल्दी उड़ान भरने की कोशिश करती, लेकिन जब भी वह ऊपर उठती उसे डर लगता और वह नीचे लौट आती।